दो बंदर ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं और फिर स्केलेटर लेकर पानी उड़ा देते हैं। तभी पीछे हो रही शादी के लोग सारे के सारे भीग जाते हैं और फिर दोनों बंदर ट्रैक्टर लेकर भाग जाते हैं। फिर एक लड़का दुकान पे बैठा था, तो देखता ट्रैक्टर उसकी तरफ आ रहा था, तो दुकान छोड़कर भाग जाता है और दोनों बंदर उसकी दुकान को उड़ा देते हैं। फिर वह लड़का दुकान का सामान देखकर रोने लगता है। फिर उसके बाद नेताजी भाषण दे रहे थे, तो दोनों बंदर ट्रैक्टर लेकर नेताजी के ठोक देते हैं। तभी नेताजी बहुत दूर जाकर गिरते हैं और उनका मुंह गीली मिट्टी में घुस जाता है। तो दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब करें।